दोस्तों, आप अगर बच्चों को खांसी का सिरप आप देना चाह रहे हैं, आप मेडिकल स्टोर से आप देना चाह रहे हैं या आप ऐसे ही खांसी का नाम बता कर के आप मेडिकल स्टोर से ले रहे हैं, तो आप ऐसा नहीं लेना है। क्योंकि आजकल बच्चों को जो है ना, आप सबसे ज़्यादा नुकसानदायक हो रहे हैं कफ सिरप ये। तो इसीलिए आप थोड़ा ध्यान से लें, और जो कफ सिरप है उसी के जो डॉक्टर्स बताते हैं डोज अनुसार आप लें, और ऐसे मत लियो जो आप बच्चों को देंगे 2 साल से नीचे हो या फिर 5 साल से नीचे। तो ऐसे दवाई मत देना बच्चों को, क्योंकि आप थोड़ा देख रेख में दें बच्चों को, और जो डॉक्टर्स होते हैं बच्चों के उन्हीं को आप दे करके दिखा करके तब आप लें।